मैं अजय नागर नहीं, अजय देवगन। ये योटा नहीं, ये पापी गुड़िया है। बेटी जिंदगी लूनी टून नहीं है कि जितना प्यारा दिन है उतने प्यारे हम। दुनिया मारती है, मार रहेगी। अपनी ये स्ट्रॉबेरी दुनिया ना कहीं और जाके बसाइयो। मजाक को मजाक की तरह लिया करो। और अभी बता दो मैं इतनी यूनिटी क्यों है तुम में। कैसे हैं आप लोग?